अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब। जी उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन कढ़ाई, बहुत ही सादा तरीके से और बहुत ही सादा मसालों के साथ। उम्मीद करती हूँ इंशाल्लाह आपको अच्छी लगेगी, जिसकी रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। और जिसके लिए हमने लिया है 1 किलो चिकन और इसको हम डालते हैं अब प्रेशर में। अब इसमें हम डालते हैं प्याज, जो कि हमने 3 प्याज लिए मीडियम साइज़ के और उनको इस तरह काट लिया है। और हमने लिए ये 2 चम्मच के करीब हमने ली है अदरक, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। लहसुन इसमें नहीं जाएगा क्योंकि ये बिल्कुल ही आसान तरीके से और कम मसालों में बनने वाली कढ़ाई बना रहे हैं हम। और ये हमने 3 टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, उनको हमने ऐसे काट लिया है। अब हम इसमें डाल लेंगे 1 चम्मच नमक और अब हम इसमें डालेंगे हाफ चम्मच डालेंगे हल्दी। 2 चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल कुटी हुई मिर्चें। डेढ़ कप हम इसमें पानी डालेंगे, 2 भी डाल सकते हैं चिकन के हिसाब से। हमारा जबकि 1 किलो चिकन है, हमने 1.5 कप इसमें पानी डाल लिया। और इसको हम 3 मिनट के लिए प्रेशर का वेट लगाएंगे ताकि चिकन हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। जी चिकन हमारा 2 मिनट के लिए वेट हमने लगाया था, हो गया, बिल्कुल गल गया, देख सकते हैं आप। और अब हम इसमें डालते हैं 2 चम्मच साबुत धनिया कुटा हुआ और इसमें हम डालते हैं 1 चम्मच गरम मसाला, वो भी कुटा हुआ। इसमें हम डालते हैं सब्ज़ मिर्चें 3 से 4, जिनको हमने ऐसे बारीक काट के रख लिया था। अब इसको हम तेज़ आंच पे 5 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि इसका पानी खुश्क हो जाए, फिर आपको आगे दिखाते हैं। ले जी पानी हो गया खुश्क बिल्कुल चिकन में से। अब हम इसमें डालते हैं घी, जो कि घी हम डालेंगे 1 कप के करीब तकरीबन। इसमें आप 2 चम्मच मक्खन भी डाल सकते हैं साथ, क्योंकि वो ऑप्शनल है, किसी को उसका जायका अच्छा लगता है, किसी को नहीं लगता, इसलिए हमने नहीं डाला। इसमें 2 चम्मच आप मक्खन डाल सकते हो घी के साथ। नहीं जी घी डाल के हमने इसको भून लिया है और घी ऊपर आ गया, देख रहे हैं आप। अब हम इसमें डालते हैं आधा कप के करीब दही, बस दही डाल के अब हम इसको 3 से 4 मिनट के लिए भून लेंगे। भून के फिर इंशाल्लाह इसकी फाइनल लुक आपसे शेयर करते हैं। फिर हमारी सादा बिल्कुल तरीके से आसान तरीके से बनने वाली कढ़ाई बनकर रेडी है। लेंगे कढ़ाई हमारी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा इसका कलर है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें डालते हैं सब्ज़ धनिया, जो कि हमने पहले से काट के रखा हुआ था। सब्ज़ धनिया डाल के फ्लेम बंद कर देंगे हम। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, थैंक यू सो मच। और आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।